अस्सलाम वालेकुम। ये आज आई है टोयोटा रेवो 2800 सीसी टर्बो डीज़ल। ये 21 मॉडल है। टोयोटा रेवो जब लॉन्च हुई थी इसमें आता था 1KD FTV जो कि 3000 सीसी इंजन था। पाकिस्तान में वही इंट्रोड्यूस हुआ था, 3000 सीसी टर्बो डीज़ल। और वो फिर 2017 तक वही आया था। 2018 में ये फिर अपग्रेड हो गया 1GD FTV जो कि लेटेस्ट टेक्नोलॉजी टोयोटा की, और ये उससे ज़्यादा पावरफुल भी है। इसकी आवाज़ भी बहुत कम है उससे, और फ्यूल कंजम्पशन वाइज ये उससे बहुत बेहतर है। ये तो ज़रा मॉडिफाइड है, इसको ये हैमर का बम्पर लगा हुआ है, थोड़ी ऑफ रोडिंग के लिए इन्होंने मॉडिफाई की हुई है। But now I've come to realize that I'm right.